अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सब बिल्कुल ठीक और खैरियत से होंगे। दोस्तों मेरा नाम है साले मोहम्मद अवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अवान व्लॉग। दोस्तों आज 12 तारीख 11वां महीना 2025 और बुध का दिन है और मैं आज मौजूद हूँ दोस्तों माशाल्लाह से अल्लाह वाला गोल्ड फार्म पे इस टाइम मैं मौजूद हूँ। बहुत ही खूबसूरत इंशाल्लाह ये आपको कलेक्शन देखने को मिलेगी जिसमें आप देख सकते हैं माशाल्लाह से ये गुलाबी बेहतरीन माशाल्लाह से पॉइंटेड पट आपको दिखाई जाएगी। रेट सुनेंगे इंशाल्लाह आपके दिल खुश हो जाएगा। अच्छा उसके बाद दोस्तों ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह से बहुत ही बेहतरीन खूबसूरत टेडी की जोड़ी है दोस्तों। ये आखिर में दिखाई जाएगी, आपने लाजमी इसको देखना है। इसके आपको रेट वो मिलेंगे ना, आप हैरान परेशान हो जाएंगे कि भाई ये किस तरीके से जो है ना ये इस रेटों के अंदर ये आपको मिलने जा रहा है। ये आपके लिए बम्पर ऑफर बिल्कुल एंड में रखी गई है। बाकी माशाल्लाह से ये आपको दुम्बों का शो करवाया जा रहा है। ये तमाम के तमाम दुम्बे इंशाल्लाह दोस्तों 2026 की कुर्बानी के लिए दस्तयाब हैं जो कि माशाल्लाह से बेहतरीन और अच्छी और बेहतरीन वजूद के अंदर इस टाइम ये मौजूद है दोस्तों। माशाल्लाह से ये देखें खूबसूरती चेक करें जानवरों की, माशाल्लाह से ये कचरे वजरे चेक करें, माशाल्लाह से बिल्कुल मुंह के ऊपर ऐसे मौजा बना हुआ है इसका जो कि इसकी खूबसूरती में इजाफा कर रहा है। माशाल्लाह से एक एंटीक कलर के अंदर ये बच्चा शामिल है। अच्छा जानवरों को मतलब है कि ज़्यादा कोई चंपी शंपी या मेकअप वेकअप नहीं किया हुआ, जिस कंडीशन में रात को उतरे उसी कंडीशन में इनको लगा दिया गया। बाकी इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। आप वीडियो कोशिश करें पूरा एंड तक वीडियो देखें। बेहतरीन खूबसूरत और अच्छे रेटों के अंदर ये जानवर आपको मिलने जा रहे हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अलग वाला गोल्ड फार्म के ऑनर से। अस्सलाम वालेकुम। क्या सब कैसे हैं, खैरियत से? दोस्तों ये हमारे बहुत ही प्यारे भाई हफीज़ भाई, इनका नाम है हफीज़ शाह। तो ये इनका शौक है माशाल्लाह से अल्लाह वाला गोल्ड फार्म के मतलब है कि ये रन करते हैं। हफीज़ भाई अजीम भाई सॉरी अजीम भाई सबसे पहले तो आप अपना फ़ोन नंबर बताइए। 0321 2915 2915 416। अच्छा लोकेशन बताएं ताकि अगर किसी को लेना है तो वो तसल्ली से यहाँ पहुँच जाए। लोकेशन हमारी ये है कि आप सेक्टर 9 है बल्दिया टाउन, ठीक है, और सेक्टर 9 है। चले मैं आसानी से तसल्ली से बताता हूँ। दोस्तों ये कराची का इलाका है बल्दिया टाउन और बल्दिया टाउन का एक इलाका है जिसको सेक्टर 9 के हवाले से पहचाना जाता है। सेक्टर 9 पे आगे कबाड़ी चौक जो है इनकी बिल्कुल मेन बड़ी लोकेशन है कबाड़ी चौक जो कि पूरे बल्दिया में बहुत ही मशहूर एक एरिया एक इलाका है। तो यासीन मस्जिद चलें जी, यासीन मस्जिद बल्कि कबाड़ी चौक पे आप इनसे रब्ता करेंगे, दूसरी गली में कबाड़ी चौक है, यासीन मस्जिद पे आएंगे तो और ज़्यादा लोकेशन आपके करीब आ जाएगी। तो दोस्तों जिस दोस्त को भी लेना हो वो इनसे फिजिकली अगर आप आना चाहें फिजिकली माल को देखें चेक करें फिर उठा के ले जाएं, कोई मसला नहीं है। बाकी ऑनलाइन भी अगर आप लेना चाह रहे हैं तो दोस्तों आप इनको टोकन लगाएं, स्क्रीनशॉट भेजें, माल डिलीवरी की भी सहूलत इनके पास मौजूद है। बाकी कराची के अंदर ये लालू खेत तक का जो एरिया है ना बल्दिया से उसकी डिलीवरी फ्री है। बाकी दूर दराज के इलाकों में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, वहाँ अगर आप मुख्तसर से चार्ज देंगे तो इंशाल्लाह ये माल तक पहुँच जाएगा। तो दूसरों सेकंड दोस्तों जिस तरीके से मैं इनकी प्रमोशन कर रहा हूँ मेरा यही इरादा है कि दोस्तों इस तरह के नए लोग भी मार्केट में आए। जहाँ हमारी जदी पुश्ती पुराने व्यापारी चल रहे हैं वहाँ पे नए लोगों को भी मौका मिलना चाहिए, इनको भी शौक लोगों तक पहुँचना चाहिए ताकि ये भी मार्केट के अंदर आए और एक कंपटीशन की फिजा बने। जब मार्केट में कंपटीशन होता है ना दोस्तों वो सबके लिए फ़ायदेमंद होता है, खरीदार के लिए भी फ़ायदा होता है, बेचने वाले के लिए फ़ायदा होता है कि भाई 2-4 पैसे की आमदन होने जा रही है माशाल्लाह से। दोस्तों अगर आप भी इसी तरीके से अपने माल की प्रमोशन करना चाह रहे हैं तो आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। मेरा नंबर है 0321294581। अगेन रिपीट करता हूँ 0321294581। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ, आपको माशाल्लाह से बेहतरीन और अच्छा शो करवाने की कोशिश करते हैं। चलिए दोस्तों माशाल्लाह से आपको ये शो करवाएगा। अच्छा इसके जो भी रेट है दोस्तों आपको जो मिलेंगे ना आपने इनसे फ़ोन पे रब्ता करना है। थ्रू आउट दी स्क्रीन नंबर चल रहा है इनका, आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। जहाँ आपका रेट बनेगा जहाँ सौदा होगा दोस्तों आपके साथ सौदा कर दिया जाएगा, ठीक है। जो रेट आपको बताएं हैं फाइनल बताएं हैं लेकिन फिर भी आप फ़ोन पे रब्ता करें, प्यार मोहब्बत की बातें करें, आप इनको पिघलाएंगे आपको पिघलाएंगे। प्यार मोहब्बत के अंदर कुछ ना कुछ जो है वो समझेंगे दिला से मिला से मिल जाते हैं। क्या ख्याल है? चलें जी दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ। चलें दोस्तों माशाल्लाह से आपको मैं जानवर दिखा रहा हूँ, खारे का दुम्बा है माशाल्लाह से। कलर चेक करें, कलर के अंदर बहुत खूबसूरत माशाल्लाह से, बिल्कुल ब्लैक इसका फेस, ब्लैक इसकी गर्दन, बॉडी स्ट्रक्चर के हवाले से चेक करें माशाल्लाह से भरा हुआ बच्चा है। पाँव में देखें बिल्कुल 4 मोजे इसके आए में। अच्छा जानवर थोड़ा सा मेला कुचला है, इसकी कोई टेंशन नहीं है, कोई मेकअप नहीं है जानवर का किसी किस्म का, मतलब है कि इसको चंपियन नहीं कि जैसी कंडीशन में है बिल्कुल वैसा और सेम खड़ा है, ठीक है। और इंशाल्लाह दोस्तों आप इसके रेट सुनेंगे आप इंशाल्लाह हैरान और परेशान हो जाएंगे। जानवर को चेक करो यार माशाल्लाह से दोस्तों, ये जानवर की क्वालिटी देखें माशाल्लाह से। कितने महीने का ये बताएं? 6 महीने का दोस्तों 6 महीने का ये बच्चा है माशाल्लाह से, बहुत बेहतरीन इस टाइम इसने वजूद बनाया हुआ कद काट के हवाले से, ठीक बिल्कुल ज़बरदस्त। अभी 6 महीने का इंशाल्लाह दोस्तों इसका ये वजूद है ना, तो 2026 की कुर्बानी तक ये जब पहुंचेगा ना आप इसको अच्छा खिलाएंगे अच्छा पिलाएंगे, थोड़ा सा खुराक के हवाले से इंशाल्लाह इसको आप ख्याल करेंगे तो दोस्तों ये 2026 की कुर्बानी में बहुत आला बेहतरीन और बड़ा वजूद बनाता है। तो कम से कम दोस्तों ये जानवर कुर्बानी तक जो है ना आराम से मन से ऊपर आराम से इजीली क्रॉस करके खड़ा होता है ये जानवर। चलो यहाँ पे आते हैं इसकी डिमांड की तरफ। भाई साहब क्या डिमांड कर रहे हैं? ठीक है फुल फाइनल दे दिला के क्या करना है? 42-43 में दे देंगे। देखें 42-43 वो एक कर दो ताकि लेने देने वाले जो है ना वो आराम से चलें दोस्तों 42 तक, ठीक है। देखें 42 वाली बात तो ठीक हो गई भाई साहब, इसको 40 में करो यार। 40 में कर देंगे इंशाल्लाह। चलें दोस्तों आपके लिए ये इंशाल्लाह दोस्तों देखें ये बेहतरीन बड़े वजूद का भरा हुआ बच्चा आपको सिर्फ 40,000 के अंदर यहाँ वो दस्तियाब है माशाल्लाह। देखें दोस्तों माशाल्लाह से जानवर की हाइट चेक करें, जानवर का माशाल्लाह से सीना चेक करें,
फुल माशाल्लाह दोस्तों, एक जो बनने वाला जानवर होता है ना, ये वो दुम्बा मैं आपको दिखा रहा हूँ। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। चलें भाई, बहुत बहुत शुक्रिया, बेहतरीन हो गया। अच्छा, डिलीवरी के हवाले से वो आप क्या कहते हैं? डिलीवरी अगर दूर की होगी तो उनकी होगी, अगर नजदीक की होगी तो हम छोड़ के आएंगे। तो चलें दोस्तों, ये जहाँ अभी इनकी लोकेशन है बल्दिया, तो अगर आसपास का कोई थोड़ा बहुत इलाका होगा तो डिलीवरी आपको फ्री मिल जाएगी। अदरवाइज जो है वो थोड़े से अगर आउटसाइड देखिए बहुत ज़्यादा दूर है तो वो एक अलग चीज़ है, लेकिन ये है कि कराची में अगर आसपास की डिलीवरी है तो इंशाल्लाह आपको फ्री में मिलेगा। हम छोड़ आएंगे, साइड अच्छा। छोड़ आएंगे, इससे आगे मतलब साइड एरिया लालू खेत तक दोस्तों आपको मार जाना है। लालू खेत से बाहर वाला जो बंदा लेगा तो उसके लिए थोड़े से मुख्तसर से चार्जेस होंगे, इंशाल्लाह जानवर रात तक पहुंच जाएगा। बाकी दोस्तों जानवर बेहतरीन माशाल्लाह से। चलें जी, शुक्रिया। दूसरा दिखाएं आप। चलें दोस्तों, माशाल्लाह से आपको मैं एक और बेहतरीन अच्छे वजूद का कलर चेक करो यार, माशाल्लाह दोस्तों, दुम्बे का कलर चेक करें। गर्दन के नीचे ये मिड़े आए हुए, मिड़े कहते हैं, क्या कहते हैं इनको? ये दो यहाँ घंटियाँ लगी हुई। घंटियाँ, चलो उर्दू में घंटियाँ, कुछ कोई जो है ना इसको मिड़े भी कहता है। बाकी दोस्तों माशाल्लाह से जानवर अच्छा है, खूबसूरत है। अच्छा, ये है थोड़ा सा मुंद्रा क्रॉस के अंदर, ठीक है, बाकी चीज़ अच्छी है माशाल्लाह से। ये है कि थोड़ा नला धुला के नहीं रखा हुआ, जो जिस तरीके से पॉलिश है, चमकियाँ करके जानवरों को बनाओ, सुना करके पॉलिश करके, वो चीज़ नहीं है, ठीक है। जो चीज़ है बिल्कुल आपके सामने है दोस्तों, बेहतरीन चीज़ माशाल्लाह से। खूबसूरती चेक करें, बिल्कुल छोटे छोटे खजूरी कान दोस्तों, खड़ा हो जाए भैया, आपको शो कर रहा हूँ मैं तो सही है, देखें माशाल्लाह से बिल्कुल छोटे छोटे खजूरी कान, बहुत ही शौक की, बहुत ही खूबसूरत चीज़। अच्छा, चलते हैं अब इसकी उम्र की तरफ। क्या भाई उम्र में क्या उम्र है? इसकी 6 महीने होगी तकरीबन दोस्तों ये भी 6 महीने का ही बच्चा है माशाल्लाह से, लेकिन 6 महीने के अंदर इसने अपना अच्छा वजूद बना लिया। 2026 की कुर्बानी के लिए ये इंशाल्लाह ये भी बेहतरीन अपना वजूद बनाएगा। शर्त ये होती है कि आप इसको अच्छा खिलाएंगे, अच्छा पिलाएंगे, अच्छा ख्याल करेंगे, अच्छा प्यार मोहब्बत से इसको पालेंगे दोस्तों। ये जानवर बहुत अच्छा बेहतरीन और बड़ा वजूद बनाता है। तो चलते हैं जी अब इसकी डिटेल की तरफ। कीमत में क्या कर रहे हैं भाई? इसकी 45 मांग रहे हैं, 40 में छोड़ देंगे आप। चलें दोस्तों, ये 45 डिमांड के बाद 40 फुल एंड फाइनल ये जानवर आपको मिलेगा। बात वही है डिलीवरी के हवाले से, अगर ये लालू खेत के आसपास तक की जो डिलीवरी है दोस्तों बल्दिया से, वो इंशाल्लाह फ्री मिल जाएगी। बाकी जो दूर वाले वो कोशिश करें खुद आके ले जाए तो मेहरबानी है, वरना उन तक पहुंचेगा तो जानवर थोड़े से मुख्तसर से चार्जेस कर लेने पड़ जाएंगे। 40 के अंदर दोस्तों ये आपको यहाँ मिल रहा है माशाल्लाह से, बहुत ज़बरदस्त बेहतरीन। चलें दोस्तों, माशाल्लाह से 40,000 के अंदर ये जानवर आपको अल्लाह वाला गोड फार्म पे मिल रहा है। लूट ऑफर है दोस्तों ये माशाल्लाह से। इसको आप खूबसूरती की तरफ लेके जाए दोस्तों, इसको अभी बाल वाल इसके खाली करें, क्लियर करें। ये बहुत खूबसूरत एंटीक कलर का ये जानवर आपको मिलने जा रहा है। हुसन खूबसूरती माशाल्लाह से इसकी बहुत ज़बरदस्त बेहतरीन माशाल्लाह से। देखें, थोड़ा सा घुमा फिरा के भी आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि जानवर आप अच्छी तरीके से देख सुन लें। ये देखें माशाल्लाह से, ऊपर भी इसका बिल्कुल माशाल्लाह भरा हुआ वजूद है माशाल्लाह, चकाचक चीज़ है दोस्तों। चलें जी, हो गया, अच्छा बना। चलें दोस्तों, माशाल्लाह से आपको एक और मैं खूबसूरत दुम्बा दिखा रहा हूँ। आप इसका कलर चेक करें दोस्तों, माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत। आंखों पे कचले आए हुए देखें, बिल्कुल सेम इस तरफ भी और इस तरफ भी, और मुंह के देखें यार माशाल्लाह से, नोज़ और ये आगे से किसी थोड़ी बनी हुई माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत। यूँ लग रहा है किसी ने यूँ हाथ से इसको डिज़ाइन किया हुआ है, हाथ से पेंट किया हुआ है। बाकी कान देखें माशाल्लाह से खूबसूरत इसके कान, बहुत ही प्यारे फेस का, बहुत ही प्यारे वजूद का ये बच्चा है माशाल्लाह से। देखें ये देखिए शौक वाली चीज़ है दोस्तों। चलो जी, अब इसकी डिटेल के हवाले से आते हैं। माशाल्लाह से वजूद के अंदर बेहतरीन है, ठीक है, अच्छा वजूद बना हुआ है, बाल वाले हैं, लेकिन दोस्तों जानवर वैसे भी ठीक है, बेहतर रही है। बाकी चलते हैं इसकी उम्र की तरफ। क्या उम्र है भाई साहब इसकी? 5 महीने होगी। 5 महीने का ये बच्चा दोस्तों, 5 महीने का ये बच्चा है, लेकिन इसने जो अपनी गुलाइयाँ बनाई हुई है ना दोस्तों, बहुत ज़बरदस्त और आला। बाकी कलर के हवाले से मैंने आपकी इसके फेस की, इसकी नोज़ की, इसकी आंखों की तारीफ की। बाकी माशाल्लाह से पैरों के हवाले से देखें, 4 मोजे इसके बने हुए हैं। जब ये बिल्कुल खाली हो जाएगा ना, अगर इसके आप मशीन लगाते हैं दोस्तों, ये बहुत प्यारा, इतना ज़बरदस्त इसके जो हुस्न आपको निखर के सामने आएगा ना, तो आप भी खुश हो जाएंगे, कुछ चीज़ आपने लेके पाली है। चलिए, क्या डिमांड कर रहे हैं इसकी? साहब इसकी मैं 42,000 का मांग रहा हूँ। ठीक है, फाइनल कितना कर दोगे ये बताओ? 38 में दे दूंगा मैं दोस्तों। 38,000 के अंदर ये बच्चा आपको मिलेगा अल्लाह वाला गोल्ड फार्म पे माशाल्लाह दोस्तों। 38,000 के अंदर ये शौक वाली चीज़ आपके लिए बिल्कुल मौजूद है। कराची में डिलीवरी फ्री है, जहाँ तक जो है ना लालू खेत का एरिया पड़ता है वहाँ तक। बाकी दूर के एरियाज़ के अंदर जो है डिलीवरी के चार्जेस देने पड़ेंगे। तो चलें जी, बहुत बेहतरीन हो गया। चलें दोस्तों, एक और माशाल्लाह से आपको मैं खूबसूरत सा दुम्बा दिखा रहा हूँ। अच्छा दोस्तों, थोड़ा सा ये सीन है कि जानवर को पकड़ के दिखाना, उसकी डिस्प्ले करना, उसकी प्रेजेंटेशन दिखाना, शो ऑफ करना, वो थोड़ी सी आपको यहाँ कमी नज़र आएगी, लेकिन कोई मसले वाली बात नहीं है। ये उसको आप इग्नोर करेंगे कि जानवर पे आप फोकस करें। जानवर माशाल्लाह से दोस्तों बहुत प्यारा है। कलर के हवाले से चेक करें माशाल्लाह से, गर्दन इसकी बिल्कुल फेस गर्दन तक ये ब्लैक है। पाँव देखें तो आगे माशाल्लाह से खूबसूरती के हिसाब किताब से कलर इसका मैच हुआ है। बाकी ये देखें माशाल्लाह से अब्लक प्रिंट के अंदर इस टाइम में मौजूद है, अब्लक पट्टे वाला इसको कह सकते हैं आप। चीज़ अच्छी दोस्तों माशाल्लाह से। हेल्थ के हवाले से नकोड़ा भी माशाल्लाह से बेहतर है, फेस अच्छा है माशाल्लाह से, ये भी बना हुआ है खूबसूरत जानवर। लेकिन दोस्तों खूबसूरत का मतलब ये नहीं है कि ये अच्छा नहीं है, थोड़ा सा ये कि नहला धुला के इसको वॉश करके नहीं रखा हुआ। थोड़ा ये जैसे होता है ना, वो जैसे उसको कंघी लेके शुरू करते हैं ना, कंघियाँ मार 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 के जो है ना, ये दुम्बे के बाल जो है बिल्कुल सीधे करके, वो ऐसे लग रहा है कि पता नहीं यार बहुत प्यारी, बहुत ज़बरदस्त और अच्छी चीज़ है। चलें वो मेहनत करते हैं, लेकिन यहाँ दोस्तों बिल्कुल ओरिजिनल कंडीशन में इस तरह में दुम्बा खड़ा है। उम्र क्या है भाई साहब इसकी?
7 महीने हैं। दोस्तों ये 7 महीने का ये बच्चा है, माशाल्लाह से बहुत ही अच्छे वजूद का 7 महीने का स्टेम ये बना हुआ है। कलर के हवाले से देखें दोस्तों, बहुत खूबसूरत चीज़ है, नायाब चीज़ आपको दिखा रहा हूँ माशाल्लाह से। क्या डिमांड है भाई साहब इसकी? इसकी फाइनल वही है 38 के हिसाब से। दोस्तों बिल्कुल फाइनल ये भी 38,000 यानी 38,000 रुपये का आपको इंशाल्लाह ये मिलेगा। लालू खेत तक इसकी डिलीवरी फ्री दी जा रही है, बाकी दूर के लोग जो हैं वो चार्जेस देंगे या फिर यहाँ से उठा के ले जाए, ये मुनासिब रहेगा। बाकी माशाल्लाह 2026 का कलेक्शन है दोस्तों, जितना भी माल आपको दिखाया जा रहा है इंशाल्लाह 2026 के लिए बेहतरीन कुर्बानी के हवाले से आपके लिए बहुत ज़बरदस्त और इंशाल्लाह मज़े वाले सौदे हो जाएंगे। चलिए जी, हो गया इसका भी। चलिए जी, माशाल्लाह से अभी ड्राइवर चेंज किया है, वो बारी चेंज कर दिया हमने माशाल्लाह से। हमारे अजीम भाई इस टाइम मौजूद हैं माशाल्लाह से, जो कि ऑनर भी हैं अल्लाह वाला गोड फार्म के। माशाल्लाह दोस्तों चीज़ खूबसूरत है, चेक कर सकते हैं आप। खारे के अंदर इस टाइम में मौजूद है माशाल्लाह से। फेस देखें बिल्कुल अलग थलग वाइड है माशाल्लाह से। अच्छा कितने महीने का ये अजीम भाई? ये 3 महीने का बच्चा है दोस्तों 3 महीने का ये बच्चा है माशाल्लाह से, फुल खाता पीता एक्टिव, हर चीज़ के जो है ना दोस्तों ये खाया जाएगा इंशाल्लाह। अच्छा 2026 की कुर्बानी में इंशाल्लाह ये भी अच्छा बनेगा, इसके रेट सुनेंगे इंशाल्लाह आप खुश हो जाएंगे। अजीम भाई क्या कर रहे हैं भाई? वैसे तो हम इसके 32,000 रुपये मांग रहे हैं, मगर आपके थ्रू तो जो भी आएगा जी, जी। इसके चैनल के थ्रू तो हम इसके 26,000 उसको फाइनल- देखिए ये वीडियो जो भी देख रहे हैं इंशाल्लाह वो मेरे तवस्सुल से ही आएगा। आज आप 26,000 के हो जाएंगे। चलिए दोस्त 26,000 के यानी 28,000 की डिमांड के बाद 26,000 के अंदर ये आपको मिल जाएगा। बाकी आप फ़ोन करें, कॉल करें, रब्ता करें, इंशाल्लाह आपका सौदा बनेगा। ये रात को ही माल आया हुआ था। हाँ, हाँ। भाई बुला अच्छा दोस्तों ये रात को ये माल उतरे ना, तो ये मतलब है कि अभी जिस तरीके से मैं कह रहा हूँ कि इसकी वो चंपी या वॉश या जो भी मैं इसका मेकअप शेकअप कुछ भी नहीं हुआ, जैसे उतरा वैसे ही खिला पिला के आराम के बाद ये जानवर अभी आपके सामने शो किया जा रहा है। ये ओरिजिनल कंडीशन के अंदर है ना इसको। बिल्कुल बिल्कुल देखें, ये देखें थोड़ा सा करीब करके देखा हूँ, ये देखें माशाल्लाह से नकोड़ा वगैरह भी बच्चे का अच्छा है। खारे के अंदर ये स्टेम मौजूद है दोस्तों। खारे के दुम्बे बनते हैं, खारे के दुम्बे आप आँख बंद करके भी लेके जाए ना। अच्छा खारे के दुम्बों का ये होता है आप इनको कुछ भी खिलाएं, पत्ते खिलाएं, छिलके खिलाएं, कचरा खिलाएं, हर चीज़ दोस्तों ये रगड़ के खा जाते हैं। और उसके बाद माशाल्लाह से इनका जो वजूद बनता है वो देखने वाला और माशाल्लाह शौक वाला होता है। चलें दोस्तों सिर्फ 26,000 रुपये का आपको यहाँ से अल्लाह वाला गोल्ड फार्म से आपको मिलने जा रहा है। चलें जी, हो गया ज़बरदस्त। चलिए जी दोस्तों माशाल्लाह से अजीम भाई एक और लड़काना का, एक और क्या बल्कि लड़काना का तो दोस्तों ये पहला आया, उससे पहले तो खारे के ही चलते रहे दोस्तों। लड़काना के अंदर ये इस टाइम दुम्बा खड़ा है माशाल्लाह से, बिल्कुल गुलाबी। अच्छा गुलाबी का ये है कि थोड़ा सा मतलब वही बात है, सफाई के हवाले से जानवर अभी बिल्कुल क्लियर नहीं है। बाकी जो उसको गुलाबी के पन है ना वो मैं आपको शो करूँगा। देखें इसका फेस चेक करें, नोज चेक करें माशाल्लाह से, कि आंखों की भवें चेक करें माशाल्लाह से, कान वान की पट्टियाँ। लड़काना के हवाले से माशाल्लाह से बिल्कुल बेहतरीन बॉडी स्ट्रक्चर इसका बेहतरीन है, ज़बरदस्त है। और माशाल्लाह से जानवर खूबसूरती के हिसाब किताब से माशाल्लाह से बेहतर है, ज़बरदस्त है। चलिए जी बाकी चलते हैं अब इसकी डिटेल की तरफ। अजीम भाई उम्र में क्या है भाई? ये उम्र में भी 3 महीने का है, दोस्तों 3-4 महीने का है। और दोस्तों उम्र में सिर्फ और सिर्फ 3 से 3.5-4 महीने का ये बच्चा है, लेकिन वजूद और इसकी जो गुराइयाँ दोस्तों वो माशाल्लाह से बहुत प्यारी बन चुकी हैं। हाथ पैर इसके देखें दोस्तों माशाल्लाह से बहुत ही अच्छे मोटे हाथ पैर का ये बच्चा है। 2026 की कुर्बानी में इंशाल्लाह ये इतना बेहतरीन ज़बरदस्त और अच्छा वजूद बनाएगा, बशर्ते इसको अच्छा खिलाया जाए, अच्छा पिलाया जाए, अच्छी इसकी खिदमत की जाए, अच्छी प्यार मोहब्बत से इसको पाला जाए। 2026 के लिए दोस्तों इंशाल्लाह आपको बेहतरीन चीज़ मिलने जा रही है। चलिए जी डिमांड की तरफ आते हैं अजीम भाई, मोहब्बत वाले प्यार वाले। वैसे तो हम इसके 28,000 का मांग रहे हैं, मगर इसके भी 26,000 के हम लगा देंगे। चलें दोस्तों ये ऑफर आपके लिए आ गई। लड़काना नस्ल के अंदर आपको 26,000 का ये दुम्बा मिलने जा रहा है, ना इसके 40, ना इसके 35, ना इसके 30, सिर्फ और सिर्फ 26,000 रुपये के अंदर अल्लाह वाला गोल्ड फार्म पे दोस्तों आपको ये चीज़ माशाल्लाह से खूबसूरत चीज़ मिलने जा रही है। आप इसको लेके जाएं, इसको नहलाएं धुलाएं, थोड़ा इसके बाल वाल की कटिंग वटिंग करें, थोड़ा सा इसको पट्टे मट्टे डाल के, पाँव में भंगड़े वंगड़े डाल के आप इसको किसी जगह खड़े करेंगे ना दोस्तों, इंशाल्लाह फिर आपको मज़ा आएगा कि आपने कोई चीज़ ली और शौक वाली चीज़ ली है। तो दोस्तों माशाल्लाह से ये बेहतरीन सौदा आपके लिए मुंतज़र है। चलें ये इसका भी हो गया। चलें दोस्तों आपको एक और में लड़काना दुम्बा दिखा रहा हूँ माशाल्लाह से, बहुत ही खूबसूरत। आप चेक कर सकते हैं, इसके कान चेक कर सकते हैं, आंखें चेक करते हैं, इसका मुंह चेक कर सकते हैं दोस्तों। ऐसी खूबसूरती पास लाके दिखाना बनती है। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, कानों की पट्टियाँ चेक करें दोस्तों, प्योर लड़काना के अंदर जो कान होते हैं माशाल्लाह, ये देखें कैसे वी बना हुआ है कान के ऊपर कलर का माशाल्लाह ज़बरदस्त। ये देखें माशाल्लाह, चेक करें दोस्तों, ये बहुत ही खूबसूरत में चीज़ आपको दिखा रहा हूँ माशाल्लाह से। फेस चेक करें, मुंह के ऊपर कैसे ज़बरदस्त किस्म कैसे लग रहा है, सुर्खी उर्खियाँ लगा के जानवर खड़ा है। आंखों के कचले चेक करें दोस्तों माशाल्लाह से, दोनों तरफ से ये देखो बिल्कुल सेम कजले आंखों में लगे हुए, बॉडी स्ट्रक्चर माशाल्लाह से अच्छा है इसका। अच्छा बाल भी बहुत ज़्यादा नहीं है दोस्तों, मुनासिब से इसके ऊपर इस टाइम बाल मौजूद है। हाथ पैरों का मोटा है माशाल्लाह से। 2026 की कुर्बानी के लिए आपको बेहतरीन चीज़ मिलने जा रही है, खूबसूरती की माशाल्लाह दोस्तों ये बेहतरीन चीज़ है। चलिए चलते हैं अब इसकी उम्र की तरफ। अजीम भाई उम्र बताएं भाई। ये भी तकरीबन 4 महीने का बच्चा है दोस्तों, तकरीबन 4 महीने का ये बच्चा है, लेकिन है खूबसूरत है दोस्तों। ये शौक की चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ। अभी तक जितने जानवर मैंने दिखाए दोस्तों, ये सबसे मेरे को अच्छा और खूबसूरत लग रहा है। अजीम भाई इसका ये मतलब नहीं मैं तारीफें कर रहा हूँ तो पैसे आप जो है ना कहीं और ले जाओ। ये पैसा मुनासिब होता है। हाँ ये एक बस हमको रोटी मिलनी चाहिए। मतलब ये बोल बचन के बाद लोग ये बोलते हैं कि भाई बोल बचन ज़्यादा कर दिया तो पैसे जो है ना आप कहीं और ले जाओ। ना ऐसा नहीं, देखिए बिल्कुल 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 दोस्तों, कोई नस्ल वसल के नहीं, सिर्फ गोश्त के पैसे आपसे लिए जाएंगे। चलो ये प्यार मोहब्बत वाली कीमत बता दो आप। इसके भी हम 28,000 रुपये मांग रहे हैं, ये भी आपके लिए 26,000 रुपये। यार देखो ये
असल माल तो अब दिखाना शुरू किया है यार अजीम भाई ने यार, देखो माशाल्लाह से ये चीज़ होती है दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 26,000 के अंदर ये खूबसूरत ये नस्ली जानवर आपको मिलने जा रहा है अल्लाह वाला गोड फार्म पे माशाल्लाह से दोस्तों। ये 2026 के लिए बहुत खूबसूरत चीज़ है। आप इसको लेके जाएँ, थोड़ा नहाएं धुलाएं, थोड़ा इसको साफ ऑफ करें, थोड़ा बाल वाल को कटिंग में सीधा करें दोस्तों। ये माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त बेहतरीन सौदा आपका मुंतज़र है। चलें जी, ज़बरदस्त। चलें दोस्तों, माशाल्लाह से खूबसूरत बेहतरीन दुम्बों के बाद अब आपको शो करवाया जा रहा है बकरियों का माशाल्लाह दोस्तों। इस टाइम ये हमारे भाई शहजाद भाई मौजूद है इस टाइम, जो कि इस टाइम ड्राइवर सीट संभालेंगे दोस्तों। माशाल्लाह से इनके हाथ में बहुत खूबसूरत बेहतरीन एक पट मैं आपको दिखा रहा हूँ, बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह से निकोड़ा इसका बना हुआ है। कानों को पट्टियाँ चेक, अच्छा इसको करीब ला के दिखाना बनता है दोस्तों माशाल्लाह से। ये देखो ये घर की पटे, ये दोस्तों, ये बिल्कुल ये सामने हो गया। ये देखिए इसके कानों की लेंथ देखें। जी जी बिल्कुल, ये तो दिखाएंगे ना। झालर बेहतरीन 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 बेहतरीन। चलें अब इसको तरीके से इंशाल्लाह दोस्तों मैं आपको इसको ब्रीफ करता हूँ, जो इसकी खासियत जो इसकी खसूसियत है वो आप तक लाजमी पहुँचनी चाहिए दोस्तों। कानों की पट्टियाँ चेक करें माशाल्लाह से, ये देखें ये कानों की पट्टियाँ चेक करें, झालर देखें माशाल्लाह दोस्तों। शौक वाली बेहतरीन नायाब खूबसूरत चीज़ें होती हैं दोस्तों, उसकी तमाम खसूसियत इसके साथ शामिल है। इसके सींग चेक करें, अच्छा सींग इसके दोस्तों जैसे हैं वैसे नॉर्मल है, ना इसके ऊपर वो रेती रगड़ी हुई है, ना इनको बनाया हुआ है, ना इनको सिंगार किया हुआ है। बाकी माशाल्लाह से हाथ पैर चेक करें दोस्तों, माशाल्लाह से पली हुई पट है। इसकी सबसे बड़ी अहम चीज़ दोस्तों, ये इनके घर की अपनी ब्रीड है, ये मंडी से कोई खरीदी वरीदी नहीं है, घर की इनकी अपनी ब्रीड है माशाल्लाह से। बड़े प्यार मोहब्बत से नाजों से इसको पाला गया। तो अब चलते हैं जी इसकी डिटेल की तरफ। चलो भाई क्या बता रहे हैं भाई, डिमांड की तरफ आए मंडी में होते तो इसकी हम 80 डिमांड करते हैं, ठीक है। लेकिन अपने घर की पटे अपनी पाली हुई है, ठीक है। अभी ताजा ताजा दो दांत हुई है, अभी देखें दांत अभी तो है। बिल्कुल फ्रेश है माशाल्लाह, घर का माल है, जो ले जाए इसको लगाए डायरेक्ट तैयार, ठीक हो गया। हम वो मंडी वाले रेट नहीं करेंगे, ठीक है। इंशाल्लाह 60 में ये दे देंगे। चलें दोस्तों, 60,000 के अंदर ये पट आपको यहाँ से मिलने जा रही है अल्लाह वाला गोड फार्म पे। तो दोस्तों जैसे कि हम लोग देखते हैं मंडियों के अंदर 2-2, 3-3 महीने के बच्चे खड़े होते हैं और उनके मांग के आ रहे होते हैं जी 40, 45, 50। वो उनकी जहाँ डिमांड, जहाँ कोई फंस रहा होता है उसको फंसा के उसको चिपका दिया जाता है। यहाँ ये आपको बिल्कुल पली हुई 4 पट आपको मिलने जा रही है। हीट पे कभी आई है कि नहीं आई है? नहीं, अभी इस पे आने वाली है। अच्छा हीट पे नहीं है दोस्तों, बस टाइम है इसका। फर्स्ट टाइमर ये पट है, 2 दांत बिल्कुल फ्रेश। अभी आपको दांत इसके दिखाएं, थोड़ा सा इसके साथ टोटके वोटके कर, अवल तो ये खुद आ जाएगी हीट पे। अगर खुद नहीं आती, हल्की फुल्के इसको आप टोटके वोटके अप्लाई करेंगे तो दोस्तों ये हीट पे आ जाएगी। अच्छा उसका फ़ायदा ये होगा कि आप अपनी मर्जी के बकरे से दोस्तों, आपके पास जितना हैवी गुलाबी पॉइंटेड बकरा जो कि फार्म क्वालिटी का अगर आपको कहीं से मिल जाए, या आपके साथ कोई दोस्त यार ऐसा कोई है जिसकी जान पहचान है दोस्तों, इसको कोशिश करें उस बकरे से इसको क्रॉस कराएं जो कि फुली पॉइंटेड हो, झालर सींग कान नकोड़े, मतलब है कि जो भी गुलाबी के अंदर खूबसूरती होती है दोस्तों, उससे आप इसको क्रॉस कराएं। इंशाल्लाह जितनी की आपको मिल रही है ना, इसका बच्चा इतने का आपको मिलेगा, इसमें कोई शक नहीं है। और आगे चल के इंशाल्लाह इसकी ब्रीड स्टार्ट हो जानी है। सिर्फ और सिर्फ 60,000 के अंदर ये हमारे शहजाद भाई आपको अल्लाह वाला गोड फार्म पे ये आपको दे रहे हैं। जब चलें जी, बेहतरीन हो गया, ये शौक वाली चीज़ है दोस्तों माशाल्लाह। चलें दोस्तों माशाल्लाह से आपको मैं एक बरबरा दिखा रहा हूँ, बरबरी पट है ना ये पट है, बर्बरी पट है। माशाल्लाह से माशाल्लाह दोस्तों, बरबरी में पट दिखा रहा हूँ आपको, बहुत ही खूबसूरत टेडी इस टाइम ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। ज़बरदस्त खूबसूरत कलर, खूबसूरत वजूद और माशाल्लाह से यार कान बिल्कुल खड़े, सींगों को देखें, कानों को देखें दोस्तों, माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत शौक की चीज़। ये देखें माशाल्लाह दोस्तों, साइज़ के अंदर ये तकरीबन 0 कोलू आप इसको कह सकते हैं। कितने महीने की ये है शायद? तकरीबन 3 महीने की। माशाल्लाह दोस्तों 3 महीने का। अच्छा कोलू नहीं है फिर? हाँ कोलू नहीं है। अच्छा वजूद, अच्छा वजूद बनाएगी। अभी सिर्फ 3 महीने की ये दोस्तों ये पट है माशाल्लाह से। लेकिन ये इस टाइम दोस्तों बहुत ट्रेंड पे चलने वाली चीज़ इस टाइम मैं आपको दिखा रहा हूँ। 3 महीने के अभी ये तकरीबन 4 से 5 महीने आप इसको पालें, ये इंशाल्लाह रेडी टू क्रॉस हो जाएगी। अच्छे खूबसूरत बेहतरीन बकरे से आप इसको क्रॉस कराएं दोस्तों, आपकी ब्रीड आना शुरू हो जाएगी दोस्तों। कीमत आप सुनेंगे ना, आप हैरान परेशान हो जाएंगे कि ये किस हिसाब किताब से मिलने जा रही है। चलें जी, एक तो ये नगीना हो गया। चलें जी दूसरा हीरो को लेके आओ सामने जी। चलें दोस्तों, ये एक और बेहतरीन चीना कलर के अंदर ही मैं ये बच्चा को दिखा रहा हूँ। ये नर की क्वालिटी के अंदर शामिल है, बहुत ही खूबसूरत चीना कलर के अंदर दोस्तों इस टाइम ये मौजूद है। बाकी माशाल्लाह से जानवर ये भी अच्छा है, मुंडे के अंदर प्योर मुंडा, कोई इसके कान देखो जैसे एल के ऊपर बना है। बेहतरीन बेहतरीन दोस्तों माशाल्लाह से देखें, आप इसकी खूबसूरती चेक करें माशाल्लाह से। अच्छे वजूद का बना हुआ है, थोड़ा इसको और अच्छा खिलाएं, अच्छा पिलाएं माशाल्लाह से दोस्तों। ये फुल एक्टिव जानवर है, ये देखें एक्टिविटीज चेक करें, इसकी फुर्तियाँ चेक करें माशाल्लाह से। बेहतरीन चीना कलर के अंदर पसंद किए जाने वाला ये कलर है। चलें दोस्तों, अब दोनों को साथ लेके आ भाई, दोनों को लेके आ साथ लेके आ। अच्छा एक और चीज़, तो चलें दोस्तों फिलहाल इसका सिंगल पट कितने की मिलेगी भाई साहब अगर कोई लेना चाहे? अगर मार्केट में लेने जाओगे तो ये 25-26 हज़ार। बिल्कुल, वो तो मुंह मांगे जाते हैं भाई। सिंगल लेने लोग हैं तो हम इसके 22,000 पे डिमांड कर रहे हैं, मगर आपके चैनल के थ्रू आएंगे जो भी देखेगा तो हम उसको 20,000 पे लगा देंगे। चलें दोस्तों माशाल्लाह से, अगर कोई सिंगल लेना चाहेगा दोस्तों ये 22,000 का ये हो जाएगा। और ये हमारी बात हुई है 22,000 का, ये देखें सिंगल की ये डिमांड है। तो लेकिन अगर आप जोड़ी में लेना चाहेंगे दोस्तों
40 के अंदर ये आपको बेहतरीन खूबसूरत एक पेयर मिलने जा रहा है, जो कि माशाल्लाह से। अच्छा, ये बच्चा कितने महीने का होगा? 3.5 महीने का। दोस्तों तकरीबन 3 से 3.5 महीने का ये बच्चा है। अगर आप इन दोनों को एक साथ रखते हैं तो दोस्तों ये तकरीबन 3 से 4 या 5 महीने के बाद जो है ना, ये आपस में एक दूसरे को ब्रीड के हवाले से भी क्रॉस हो जाएंगे। तो दोस्तों ये लूट ऑफर आपके सामने, ना इसके 25, ना इसके 28, ना इसके 30, सिर्फ और सिर्फ 20-20 हज़ार में दोस्तों, 20-20 हज़ार में आपको ये मिल रहा है। जोड़ी आपको 40 हज़ार के अंदर ये इस टाइम अल्लाह वाला गोल्ड फार्म पे दस्तियाब है दोस्तों। ये माशाल्लाह से बेहतरीन और ज़बरदस्त किस्म का सौदे मौजूद है। चलें जी, ज़बरदस्त। चलें दोस्तों, माशाल्लाह से इस खूबसूरत माल का आपको शौक़ करवाया गया। उम्मीद है इंशाल्लाह आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और इंशाल्लाह अब कंटिन्यू कोशिश करेंगे इनकी वीडियो हर हफ्तावार, जैसे जैसे इनका माल आएगा तो इंशाल्लाह दोस्तों आपको शौक़ करवाया दिया जाएगा। अपना और अपने प्यारों का बहुत सा ख्याल रखिएगा दोस्तों। मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।